दोस्तों ये सैमसंग का J4 सेट है। तो सबसे पहले हमने इसका जैक निकाल रखा है, तो डी सोल्डरिंग वायर से इसके जो सोल्डर लगा हुआ है गैपिंग में, लॉक में, उसको उठा लेते हैं हम। डी सोल्डरिंग वायर से इसको हटा लेंगे, जिससे कि गैपिंग में जैक को आराम से लगा सकें। इस तरीके से हम इसको एक्स्ट्रा सोल्डर हटा दिया हमने। उसके बाद पिनों को बराबर कर लेंगे। उसके बाद नए जैक पे सोल्डरिंग वायर से सोल्डर लगा लेंगे पिनों पे, एक ही पिन पे सोल्डर लगाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना कि पिन आपस में शॉर्ट ना हो। सोल्डर लगा लेंगे। उसके बाद में हम सोल्डर लगाने के बाद में जैक को दोनों साइड से सोल्डर लगा लेंगे। फिर जैक को पीसीबी में लगाएंगे। तो सबसे पहले जैक के लॉक को बिठाएंगे हम, यानी लॉक के ऊपर सोल्डर लगाएंगे, सोल्डर वायर लगाएंगे, जिससे कि लॉक सही से लग जाए और जैक उसमें फिक्स हो जाए। किसी भी जैक को लगाने से पहले सबसे पहले इसके लॉक बिठाएंगे, उसके बाद पिनों को जो सोल्ड करेंगे। तो इस तरीके से हमने इसकी पिनों को लॉक पे सोल्डर लगा के इसको जैक को हमने लगा लिया है। गैपिंग को पूरी तरह भर लेंगे सोल्डर से, जिससे कि जैक सही से फिक्स हो चुके इसमें। उसके बाद में 2 लॉक और भी होते हैं इसके, यानी कि 6 लॉक होते हैं पूरे। इन 6 पे सोल्डर लगा लेंगे। उसके बाद में इस तरफ से भी इसके लॉक को बराबर कर लेंगे, जो एक्स्ट्रा सोल्डर है उसको बराबर कर लेंगे। उसके बाद में हम लॉक को भी एक बार दोबारा से आयरन से बराबर कर लेते हैं, जिससे कोई गैपिंग हो तो वो सही हो सके। उसके बाद में हम इसकी पिनों को सोल्ड करेंगे, क्योंकि पिनों को जब हम सोल्ड करेंगे तो सबसे लास्ट में करना होता है इसको, जिससे कि जैक लग गया।